लेवोसेट एम टैबलेट लेवोसेट्रिजिन और मोन्टेलुकास्ट का संयोजन है जो एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। लेवोसेट्रिजिन खुजली और छींक को कम करता है, जबकि मोन्टेलुकास्ट एलर्जी और सांस की सूजन को नियंत्रित करता है। आमतौर पर रात में एक गोली लेने की सलाह दी जाती है, लेकिन डॉक्टर की सलाह का पालन करना महत्वपूर्ण है। केटोरोल डीटी टैबलेट में केटोरोलैक्ट्रोमेथामाइन होता है, जो एक शक्तिशाली दर्द निवारक है। यह दांत दर्द, सिर दर्द, कमर दर्द, चोट, ऑपरेशन के बाद के दर्द और मासिक धर्म के तेज दर्द से राहत दिलाता है। डीटी का मतलब है कि गोली को पानी में घोलकर पिया जा सकता है और इसे दर्द होने पर खाने के बाद लेना बेहतर होता है। लेवोसेट एम एलर्जी के लिए है, जबकि केटोरोल डीटी दर्द के लिए उपयोग किया जाता है। लेवोसेट एम के साइड इफेक्ट्स में नींद आना और मुंह सूखना शामिल है, जबकि केटोरोल डीटी के साइड इफेक्ट्स में पेट में जलन या दर्द और उल्टी शामिल है। डॉक्टर की सलाह के बिना लंबे समय तक इन दवाओं का उपयोग न करें।